सभी बहनों को नमस्कार। मैं आप सबको एक मजाकिया चुटकुला ताल्लुक गीत सुनाने जा रही हूँ और आप लोग ध्यान से सुनिएगा। सास को खांसी है, ननद को बुखार है, पति को रतौंधी है। देखिए ये सब मर्जी कैसे जाती है। आप लोग अंत तक वीडियो देखेंगे तभी समझ में आएगा। अरे के करा के होला खांसी हो, के करा के बुखार, के करा के बुखार, अरे के करा के होला रतौंधी हो। दिन सूझे न राति, दिन सूझे न राति, अरे सासू के होला खांसी हो, ननदो के बुखार, ननदो के बुखार, अरे पिया के होला रतौंधी हो। दिन सूझे न राति, दिन सूझे न राति, अरे केतुआ से जही खांसी हो, केतुआ से बुखार, केतुआ से बुखार, अरे केतुआ से जही रतौंधी हो। दिन सूझे न राति, दिन सूझे न राति, अरे झाड़ू से जही खांसी हो, खरहर से बुखार, खरहर से बुखार, अरे बेलन से जही रतौंधी हो। दिन सूझे न राति, दिन सूझे न राति, अरे के करा के होला खांसी हो, के करा के बुखार, के करा के बुखार, अरे के करा के होला रतौंधी हो। दिन सूझे न राति। सभी बहनों को धन्यवाद। मेरा ये वीडियो लाइक कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए।